दोस्तों, नमस्कार। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर अजीत कुमार। आज मैं आपको हुपिंग कफ के बारे में बताना जा रहा हूँ कि अगर किन्हीं पर्सन्स को अगर हुपिंग कफ हो गई है तो उसमें क्या क्या लक्षण दिखाई पड़ते हैं और किस मेडिसिन से यह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। तो इसके बारे में मैं पूरी तरह से बताने जा रहा हूँ। इसके लिए आप इस वीडियो को पूरी तरह से धैर्य से सुने। अगर आप इस चैनल्स पर नए हैं तो मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एवं शेयर करें। अगर कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज मैं आपको हुपिंग कफ यानी कि कुकुर खांसी के बारे में बताने जा रहा हूँ कि हुपिंग कफ क्या है, यानी कि कुकुर खांसी क्या है। तो इसमें ज़्यादा मात्रा में सूखी खांसी होती है। हुपिंग कफ अधिकतर बच्चे को ज़्यादा होने की संभावना होती है, जो कि 2 साल से लेकर के 10 साल के अंदर तक के बच्चे होते हैं, उन्हें हुपिंग कफ का शिकायत ज़्यादा होता है। और ये स्पेशलिस्ट ना रात को ज़्यादा प्रॉब्लम पैदा करता है, यानी कि दिन की अपेक्षा रात को ज़्यादा खांसी होती है। हुपिंग कफ में सूखी खांसी होती है, खांसते खांसते गला बैठ जाती है और धीरे धीरे आवाज़ मोटी होने लगती है। इसलिए इसे हुपिंग कफ के नाम दिया गया है, यानी कि कुकुर खांसी का नाम दिया गया है। लोग इसे काली खांसी भी कहते हैं। अगर किन्हीं पर्सन्स को ऐसा शिकायत है सूखी खांसी, यानी कि बहुत कोशिश करते हैं, 2 4 10 बार खांसने के प्रयास करते हैं या खांसते हैं तो स्लाइटली कभी कभी स्मॉल क्वांटिटी में बलगम निकलती है, यानी कि बहुत कम मात्रा में निकलती है। किन्हीं पर्सन्स को वो भी नहीं ऐसा शिकायत मिलता है, यानी कि किन्हीं पर्सन्स को बलगम ज़्यादा नहीं निकलने का शिकायत मिलती है और ज़्यादा करके सूखी खांसी होती रहती है। खांसते खांसते पेशेंट पूरी तरह से हँप जाते हैं और चेहरा लाल हो जाती है और कभी कभी वोमिटिंग का भी शिकायत मिलती है। तो इसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन्स मैं बताने जा रहा हूँ। उसके पहले हुपिंग कफ का रोकथाम आप कैसे कर सकते हैं। हुपिंग कफ एक कॉन्टामिनेटेड डिजीज है, यानी कि किसी पर्सन्स को, किन्हीं व्यक्ति को अगर ऐसा शिकायत है, हुपिंग कफ का शिकायत है, तो आसपास वहाँ बच्चे अगर हैं, उन्हें हुपिंग कफ का शिकायत नहीं है तो उससे दूर रखने का प्रयास करें। क्योंकि अगर किन्हीं बच्चे को हुपिंग कफ है तो उसके साथ साथ अगर छोटे बच्चे संपर्क में आते हैं तो उस बच्चे को भी हुपिंग कफ होने की संभावना ज़्यादा रहता है, यानी कि एक कॉन्टामिनेटेड डिजीज है। अगर किन्हीं पर्सन्स को ऐसी शिकायत है तो होम्योपैथिक मेडिसिन लक्षण के अनुसार आप चला सकते हैं। सर्वप्रथम आप उस व्यक्ति को बेलाडोना 30 नंबर की दवा दिन भर में 3 बार देनी चाहिए, सुबह दोपहर शाम। इसका मेन रूप से लक्षण है कि पेशेंट खांसते खांसते पेशेंट को खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाती है और बहुत प्रयास करने पर स्लाइटली मात्रा में बलगम निकल पाती है और खांसते खांसते चेहरा लाल होने के साथ साथ अंत में उसका हुप शब्द का साउंड निकलती है, जिसे आप हुपिंग कफ भी कहते हैं। दूसरा मेडिसिन है इपिकाक 30 नंबर के। ऐसा केस में किन्हीं पर्सन्स को खांसते खांसते वोमिटिंग हो जाती है तो उस पर्सन्स को इपिकाक 30 नंबर की दवा चलानी चाहिए और इस मेडिसिन का सेवन करने से हुपिंग कफ
जो कुकुर खांसी का शिकायत है वो भी ठीक हो जाती है। उसके साथ साथ वोमिटिंग का जो भी शिकायत है वो भी ठीक हो जाती है। अगर किन्हीं पर्सन्स को हुपिंग कफ ज़्यादा रात में होने की शिकायत मिलती है, यानी कि रात को सोने समय सर पर सोने समय जब बेड पर लेटते हैं, यानी कि तकिए पर सर रखते हैं, तो ज़्यादा मात्रा में खांसी शुरू हो जाती है और रोगी बाध्य होकर के बैठ जाता है, बेड पर बैठ जाती है, तो खांसी कुछ समय के लिए कम जाती है। तो ऐसी अवस्था में उस पेशेंट को हायोसियामस 200 नंबर की दवा सुबह शाम चलानी चाहिए। इससे हुपिंग कफ पूरी तरह से ठीक हो जाती है और जो कंप्लेन है वो पूरी तरह से ठीक हो जाती है। हुपिंग कफ अगर किन्हीं पर्सन्स को है, उसके साथ साथ स्लाइटली फीवर भी रहता है, होल बॉडी में पेन भी रहता है और पेशेंट अपने आप को सुस्ती महसूस करते हैं, यानी कि बहुत सुस्ती का अनुभव होती है और वीकनेस महसूस करते हैं। अगर किन्हीं पर्सन्स को ऐसा शिकायत है और ऐसी खांसी हो रही है, तो जो मैंने आपको जो 3 तरह के जो दवा बताई है, पहला नंबर में जो मैं मेडिसिन्स बताया हूँ, बेलाडोना 30 नंबर की दवा है, इसे आप दिन भर में 3 बार दें। दूसरा मेडिसिन्स नौसिया वोमिटिंग का टेंडेंसी अगर रहती है, यानी कि खांसते खांसते कै होने का शिकायत है, तो इपिकाक 30 नंबर की दवा दिन भर में 3 बार देनी चाहिए। और तीसरा मेडिसिन्स जो मैंने बताया है वो किन्हीं पर्सन्स को अगर रात में सोने समय ज़्यादा खांसी होती है और पेशेंट उठ करके बैठ जाती है, यानी कि बाहर टहलने लगते हैं, तो उस अवस्था में उस पेशेंट को हायोसियामस 200 नंबर की दवा देनी चाहिए। इससे हुपिंग कफ पूरी तरह से शिकायत हो जाती है। पूरी तरह से शिकायत जो है वो एकदम ठीक हो जाती है और जो कंप्लेन है फीवर का, होल बॉडी पेन और सुस्ती का, वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार।